Hello, children. You are watching my channel. I'm going to read and match the letters with beginning sound of the pictures. Today we have to do it. This is unit 3.2 beginning sounds, and you have to jot down consonants from both of the words. You have to practice it, which are the consonantal letters. Okay, we are coming here and try to match correctly, but all of them have been done for you. Here, this is the match the letters. This is the imperative sentence. Okay, you can write here. This is the shortest sentence. Match. This is the shortest sentence of imperative. Match. And we can add other words. Then it will be the longer and longer sentence. Match the letters means A, B, C, D, E with beginning sounds of the pictures. Opposite, these are the letters A, B, C, D, E, F. And opposite the letters, there are the pictures. And you have to match all of them. Butterfly picture, drum, apple, eagle, fish, cat. So the first one is done for you. It has been done for you. ये तो एक आपके लिए किया गया, ठीक है, ताकि आप इसको कैसे मैच करोगे। ये एग्जाम्पल बिल्कुल किताब वाले की तरफ से हुआ है। ए ये आप किसके साथ मैच करोगे? ये देखो, ये रेड लाइन जा रही है और ये एरो का मार्क लगा हुआ है किस पर? एप्पल। इसकी स्पेलिंग क्या है? APPLE, एप्पल, सेब। और ये इसके साथ मैच होगा। आप एक एक्स्ट्रा काम कीजिएगा, एप्पल से आप वॉवेल निकालें, ठीक, और कंसोनेंट की प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक। और आगे हम जा रहे हैं बी। अभी बी किसके साथ आ रहा है, मैच हो रहा है? बी आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल देख रहे हैं, ये जा रहा है बटरफ्लाई की तरफ। BUTTER, बटरफ्लाई, FLY, ठीक। ये इसकी मीनिंग है तितली, ठीक है। इसमें से आप ओनली कंसोनेंट निकालें, बटरफ्लाई स्पेलिंग में से ओनली कंसोनेंट निकालें, ताकि आपकी ये प्रैक्टिस होती जाए। और आर एन सी, ये किसके साथ मैच होगा? और इसके साउंड के साथ। देखो ये लकीर कहाँ जा रही है? ओ, ये रहा कैट की तरफ, ठीक। ये कैट की तरफ जा रही है, तो ये कैट के साथ मैच होगा, ठीक, करेक्ट। इसकी स्पेलिंग है CAT, कैट। आप इसमें से वॉवल निकालें। कैट मीन्स बिल्ली। आप इसमें से वॉवल निकालें। आ रहे हैं हम आगे। सी हमने कंप्लीट किया, अभी आ रहे हैं डी। हमने ये लाइन ड्रॉन किया, ये कहाँ जा रहा है? ये सीधा सीधा ड्रम की तरफ। आप ये ऐसा मैच कीजिएगा। ड्रम मीन्स ढोल। इसकी इसका स्पेलिंग व्हाट वुड बी इट्स स्पेलिंग? DRUM, ड्रम, ठीक। और इसमें से आप कंसोनेंट निकालेंगे, ठीक है। और या ई, डी हमने मुकम्मल कर दिया, फिर ई आ रहा है, ये देखो ई, ये इट हैज़ बिन डन फॉर यू, ईगल। इसकी स्पेलिंग क्या होगी? EAGLE, ईगल। और इसमें से आप क्या निकालोगे? वोवेल्स, ठीक है। ये जो सारे हमने अटेम्प्ट किए हैं, ये मैं आपको बताऊं, ये बटरफ्लाई हमने अटेम्प्ट किया, ड्रम ये कॉमन नाउन, ये ड्रम भी कॉमन नाउन, एप्पल भी कॉमन नाउन, ईगल भी कॉमन नाउन।
कॉमन नाउन क्या होता है? नेम्स, कॉमन नाउन, नेम्स ऑफ एवरीडे थिंग। आगे आ रहे हैं हम एफ। एफ देखो, ये फिश, FISH। इसमें से आप वॉवेल निकालें ताकि आपकी मछली, ताकि आपकी वॉवेल की प्रैक्टिस भी होती जाए। ठीक। और ये जो पिक्चर आप सारे के सारे देख रहे हो, ये फिश, ये कैट, ये सब के सब कॉमन नाउन है। ये बटरफ्लाई हुआ, ड्रम हुआ, एप्पल, ईगल, फिश, कैट। ठीक है, ये आपका हो गया मुकम्मल। देख लीजिएगा और ऐसे ऐसे ही आप अटेम्प्ट कीजिएगा। ठीक। फिर वही लिखा हो, मैच द लेटर्स विथ बिगिनिंग साउंड्स ऑफ द पिक्चर। जैसा हमने पहले किया हुआ है वैसा ही आप अटेम्प्ट कीजिएगा। ठीक। जी, जी या पिक्चर में से देखिएगा, ये आ रहा है बिल्कुल गोट की तरफ। GOAT, गोट मीन्स बकरी। इसमें से आप गोट में से क्या निकालोगे? इसमें से आप निकालोगे कंसोनेंट और वावेल दोनों। ठीक है। और ये गोट भी कॉमन नाउन, ये भी कॉमन नाउन है। पार्ट्स ऑफ स्पीच में हम इसको कॉमन नाउन कहते हैं। अगर आप इस बकरी को नाम दे दीजिएगा, नाम दे दें तो ये बनेगा प्रॉपर नाउन। जैसा आपका नाम है तो आपका नाम प्रॉपर नाउन। हमेशा जब भी आप अपने नाम को लिखेंगे तो वो पहला पहला इसका हरूफ है कैपिटल लेटर, मीन्स बड़ा। ये वाला ये कैपिटल लेटर से नहीं है, H। ये H अब ये हम ड्रॉ, आई एम ड्राइंग लाइन, लाइन ये आ रहा है। वाह, हैन, HEN। इसमें से आप वॉवेल नहीं करेंगे। ठीक। ये भी कॉमन नाउन। H हो गया। अभी किसकी बारी है? GH, बोथ ऑफ देम, both of them has been attempted। फिर आई देखो, आई एम ड्राइंग लाइन, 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 इट हैज ऑलरेडी बीन डन। या इंक पॉट, इसको हम क्या बोलेंगे? इंक पॉट, INK, पॉट, POT। इसमें से आप क्या निकालोगे? वोवेल। ये भी कॉमन नाउन है। फिर आ रहा है बारी किसकी? जी, ये जी हम इसको बोलते हैं, इसको हम H बोलते हैं, I। फिर आ रहा है बारी जे की। चलो, द लाइन हैज ऑलरेडी बीन ड्रॉन, ये आ रहा है जग। ये भी कॉमन नाउन है, इसकी स्पेलिंग है JUG, जग। इसमें से आप कंसोनेंट निकालोगे। ठीक। ये कॉमन नाउन है। अगर इस जग को आप किसी नाम से पुकारोगे तो वो बनेगा प्रॉपर नाउन। ठीक है। जब भी आप इंग्लिश में इसको लिखोगे फिर तो फिर पहला इसका लेटर है वो आप कैपिटल में लिखोगे। आगे बारी आ रही है के, एंड द लाइन हैज ऑलरेडी बीन डन एंड कंप्लीटेड, इट हैज बीन मैच्ड। की, ये देखो चाबी, KEY। ठीक है। इसमें से भी आप कंसोनेंट निकालो। ये की भी हुआ, ये भी कॉमन नाउन। कॉमन नाउन किसे कहते हैं? नेम्स ऑफ एवरीडे थिंग। ठीक। और के बाद क्या आ रहा है? एल, ये एल है। ठीक। ये एल, लॉक, LOCK, लॉक। ये तो आपने देखा होगा, आप अभी भी देखोगे, ये लॉक है जिस के साथ हम दरवाजे वगैरह बंद करते हैं। ओके। ये भी कॉमन नाउन है, आप इसमें से कंसोनेंट निकालोगे। ठीक। ये सारे के सारे, ये जग की, गोट, GOAT, लॉक, LOCK, हैन, HEN, इंक पॉट, INK, POT, इंक पॉट, JUG, जग, KEY, की। ये सारे के सारे, ऑल ऑफ देम आर कॉल्ड कॉमन नाउन्स। ठीक है। चलो, ये वाली एक्सरसाइज भी हो गई मुकम्मल। अभी
ये यूनिट 3.4 मैच द लेटर्स, वही विथ बिगिनिंग साउंड्स ऑफ द पिक्चर। ठीक, अभी आ रहे हैं, हमें अटेम्प्ट करना है एम। ये द लाइन इज वेयर, यस मैंगो। ये मैंगो, MANGO, मैंगो इसकी स्पेलिंग है, और आप इसमें से कंसोनेंट निकालोगे। ठीक, और कंसोनेंट निकालने के बाद इसमें से आप वोवेल निकालो। कौन कौन सा वोवेल्स इसमें आते हैं, ये भी कॉमन नाउन। फिर एन, एन मीन्स ये हुआ नेस्ट। ठीक है, इसमें ये नेस्ट कहलाता है। ठीक है, घोंसला क्या करता है, बर्ड। बर्ड क्या करता है, इसमें बैठता है, फिर ले एग, फिर अंडा देता है, इसमें से ले एग। ठीक है, ये दरख्तों पे ज़्यादातर होते हैं, ये नेस्ट, ये भी कॉमन नाउन है। और इसके बाद आएगा ओ। ओ को आप देखें, ये लाइन कहाँ जा रही है, ऑरेंज, ORANG, इसकी स्पेलिंग आगे ई, यस, ऑरेंज, ये भी कॉमन नाउन है। इसमें से आप वॉवेल और कंसोनेंट निकालोगे। वॉवेल के लिए मैं आपको बता दूं, AEIOU, ये 5 लेटर्स वॉवेल हैं। बाकी जो भी इंग्लिश अल्फ़ाबेट में आएंगे, 26 में से 5 निकालोगे तो 21 मीन्स 21 लेटर्स जो होंगे वो कंसोनेंट के होंगे। ठीक, और ये भी हो गया। फिर हो गया पी, ये PEN, पैन। ठीक, ये भी हमने कर दिया। इसमें से आप वॉवेल निकालोगे। और फिर आ रहा है आर की बारी, ये और ये देखो हमने रिंग, RING, रिंग। ठीक है, और अरे एक तो हम भूल ही गए, वाओ, क्यू। क्यू, ये देखो ये टॉप पे है, क्यू, क्वीन, क्वीन, QUEEN, क्वीन। ठीक, ये सारे के सारे, ये क्वीन कॉमन नाउन, मैंगो कॉमन नाउन, नेस्ट कॉमन नाउन, ऑरेंज कॉमन नाउन, रिंग कॉमन नाउन, पैन कॉमन नाउन। ठीक है, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में इसको कहते हैं। चलो, ये वाले एक्सरसाइज आपकी हो गई मुकम्मल। अभी बाकी थोड़े रह गए हैं, और इसके साथ ये देखो वही लिखा हुआ है, मैच द लेटर्स विद बिगिनिंग साउंड्स ऑफ द पिक्चर। एस, ये कहाँ जा रहा है, स्नैक, SNAKE, स्नैक। ये सॉन्ग, इसमें से आप वॉवेल निकालोगे। ठीक, फिर बारी आ रही है टी। टी को हमने ट्री, इसको हम ट्री कहते हैं, TREE, ट्री। ठीक, इसमें से आपको ये दरख्त, इसमें से आप दोनों निकालोगे, वॉवेल भी और कंसोनेंट भी। ठीक, और यू फॉर अम्ब्रेला मीन्स छतरी, UMBRELLA, अम्ब्रेला मीन्स छतरी। ये भी कॉमन नाउन हो गया। यू के बाद आ रहा है फिर वी। आप देखो ये लकीर कहाँ जा रही है, यस, वैन। ये भी ये वैन, VAN। ठीक, इसमें से आप सिर्फ ओनली यू हैव टू अंडरलाइन और जट डाउन और टेक आउट वॉवेल। वैन की स्पेलिंग में से आप ओनली वॉवेल निकालोगे या जट डाउन करोगे, मीन्स लिख दोगे। W हो गया, ये वाटरमेलन, इसकी स्पेलिंग बनेगी WATER, वाटर मेलन, MELON। ठीक, ये हुआ S सांप के साथ, T ट्री के साथ, U अम्ब्रेला के साथ, V
वैन के साथ, और डब्ल्यू ये वाटरमेलन। ठीक, ये वाली एक्सरसाइज भी आपकी होगी मुकम्मल। ये वाटरमेलन, वैन, स्नैक, ट्री, अम्ब्रेला, ये सारे के सारे कॉमन नाउन हैं। ठीक, अगर इसको आप नाम से पुकारोगे, इसको आप नाम दोगे, इसको नाम दोगे, इसको नाम दोगे सांप को, तो ट्री को आप कोई सा भी नाम दोगे, छतरी को कोई सा भी नाम दोगे, फिर वो नाम होगा प्रॉपर नाउन। इसको आप हमेशा कैपिटल लेटर के साथ, मीन्स इसका जो फर्स्ट लेटर आएगा वो पहला कैपिटल होगा। ठीक, अब ये लास्ट, इसमें से मैच द लेटर्स विथ बिगिनिंग साउंड्स ऑफ द पिक्चर्स। ये एक्सरे, ये हुआ एक्सरे, ये एक्सरे, एक्स, फिर थोड़ा आइफन दीजिएगा तो छोटी सी लकीर, एक्स आर ए वाई, एक्सरे हुआ। वाई, ये वाई ओ एल के, यॉक। जेब्रा, ये जेब्रा। ठीक, ZEBRA, जेब्रा। ये भी हम इसको कॉमन नाउन बोलते हैं। ठीक है, एक्सरे ये भी कॉमन नाउन हो गया, और जेब्रा भी, ये भी कॉमन नाउन है। ठीक, अब लोअर केस में लिखोगे। ठीक है, और योक, YOL के, इसको भी आप कॉमन नाउन बोल दीजिएगा। ठीक है, अभी मैं योक में से आप ओनली यू हैव टू जॉट डाउन एंड टेक आउट ओनली वॉवेल। ठीक, मैं आपको बता दूं वॉवेल कौन कौन से हैं, AEIOU, और बाकी जो भी लेटर्स होंगे इंग्लिश अल्फ़ाबेट के, कितने लेटर्स हैं, 26, 20 भी, 6 भी। ठीक, ये सब के सब वॉवेल के अलावा बाकी कंसोनेंट कहलाएंगे। ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। मैं आपको बार बार वीडियो में बता रहा हूँ ताकि आप इसको बार बार लिसन करें और इसको याद करें। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। यू हैड बेटर कीप शेयरिंग, liking, and subscribing my channel so that you may get all of the videos free of cost. Thank you. Thanks for watching.